असलकम आज मैं आप लोगों को नुस्खा बताने जा रहा हूँ बहुत ही शानदार नुस्खा है जो घुटने लोग रिप्लेस करवाते हैं तकलीफ़ की वजह से जिनके घुटने घिस चुके हैं घुटनों की तकलीफ है बहुत दर्द है उसका मैं नुस्खा बताने जा रहा हूँ मुकम्मल वीडियो सुनिए सुनिएगा उस उस नुस्खे को आप कम से कम तीन महीने इस्तेमाल कर लें आप लोगों को क्लियर वाजे फ़र्क नज़र आ जाएगा इंशाल्लाह अब घुटनों में कड़कड़ की आवाज़ें आती हैं बैठें तो उठ नहीं सकते हैं उठें तो चल नहीं सकते और ऐसे खिंचाव है तनाव है स्टिफनेस है बॉ घुटनों के अंदर और लुब्रिकेशन ख़त्म हो चुकी है बॉल जो बॉल्स हैं जॉइंट्स के अंदर वो रगड़ खा रहे हैं काटिली डैमेज हो चुका है और हड्डियों की जो डेंसिटी देंस, कम हो रही है हड्डियाँ वीक हो रही हैं तो अक्सर का ये तकलीफ़ होती है उसके साथ साथ कुछ लोगों को श्याटिका का भी पेन होता है एल फाइव एल फोर जो है आ, जो वर्डी ब्राज हैं वो उनमें नर्व कंप्रेशन हो जाती है जिसकी वजह से पूरी आपकी टांग के अंदर और आपके पूरे अवड अपने पीछे आपके सर तक पूरी तकलीफ़ होती है शदीद दर्द होता है उसके साथ साथ सर्वाइकल का भी पेन होता है जिनको भी इस तरह की बीमारी है वो ये नुस्खा है इसको इस्तेमाल करें और जैसे मैं बता रहा हूँ ऐसे बनाए इस्तेमाल करें इन शाला बहुत ही जल्द आराम आना शुरू हो जाएगा और ये कार्टिलेज रिपेयर होना शुरू हो जाएगा लेकिन ये अमले मुसलसल है इसको कंटिन्यू रखें तीन महीने में आपको रिजल्ट आना शुरू हो जाएंगे और इन शाला आप कॉमेंट्स बॉक्स में मुझे जरूर आगाह कीजिएगा अपनी रहनमई से नुस्खा क्या है आप लोगों ने करना क्या है सिक्सटी ग्राम सफेद मूसली लेनी है सफ़ेद मूसली अगर आप गूगल पर जाकर सर्च करें आप पढ़ें अगर आप फार्मासिस्ट हैं एम बी बी एस हैं आप उसका साइंस से तल्लाक है प्लीज जाकर इसको पढ़ें इसके रिसर्च आर्टिकल निकालें कि क्या यह शानदार चीज़ है सिक्सटी ग्राम मूसली लेनी है उसके बाद गूंद कतीरा जिसे हम ट्रेगा कान्त भी बोलते हैं बात कर टेबलेट्स में भी यूज़ करते हैं एज ए बाइंडर के तौर पे और गूँद कीकर जिसे अकाशिया गम कहते हैं कीकर की गूँ आपने चलते फिरते बचपन में कीकर से गूँ निकाल के खाई होगी बहुत ही शानदार चीज़ है ये पूरे बॉडी के लिए मगर घुटनों के लिए तो लाजवाब चीज़ है ये कार्टिलेज को भी रिपेयर करते हैं लुब्रिकेशन भी प्रोड्यूस करते हैं उसके आप गूँद कीकर कितना लेना है थर्टी ग्राम और गूँ कतीरा कितना लेना है थर्टी ग्राम अब नंबर थ्री पे आप लोगों ने इला छोटी इलाची का जो पौधा है उसकी जड़ उसकी जड़ का पाउडर सफ़ूप बनाना है सिक्सटी ग्राम वो लेना है और उसके साथ साथ आप ये नंबर नंबर थ्री हो गया नंबर फोर पर सुरनजान शेरें जिसे कॉल्ची कम कहते हैं कॉल्ची कम बहुत ही शानदार चीज़ है एंटी अर्थ, अर्थराथराइट भी यूज़ होती है एंटी गाउट के भी यूज़ होती है एंटी रोम रोमोटाइड यूज़ होती है ऑस्ट्रोप्रोसिस के लिए यूज़ होती है हर तरह के पेन के लिए यूज़ होती है स्वेलिंग के लिए यूज़ होती है कार्टिलेज को रिपेयर करने के लिए यूज़ होती है ये माइल्ड लेगजिव है अब सुरन जाने श्री हम बराबर क्वांटिटी में ले सकते थे 60 ग्राम मगर क्योंकि ये लेगजेटिव है तो प्रॉब्लम हो जाता अक्सर लोगों को तो आप इसकी डो इसकी जो है आप 30 ग्राम ऐड कर लें आप इन सबको पीस रख पिसवा लेना है बारीक पिसवा के रख लेना है आप रोजाना सुबह शाम एक कप दूध से एक कप पानी से आधा चम्मच हाफ टी स्पून आप लोगों ने डेली सुबह शाम लेना है और इन अल्लाह के फजल से आप लोगों को आराम आना शुरू हो जाएगा इसको थ्री मंथ के अंदर आपको रिज़ल्ट आना शुरू हो जाएंगे इसको जारी रखें और इन श्या यह घटनों की बीमारी में बहुत अफाक़ा होगा बहुत फ़र्क पड़ेगा बहुत अथेंटिक चीज़ है आप जाकर इन सब चीज़ों को पढ़िए और इनको सर्च कीजिए कि जो मैं बता रहा हूँ ये क्या चीज़ें हैं बहुत शानदार नुस्खा है इसका अनमोल इसका कोई कंपेरिज़न नहीं कर सकते हम किसी से इसको इस्तेमाल करें एक दोबारा सुन लीजिए सफ़ेद मूसली सिक्सटी ग्राम गूंद की कट थर्टी ग्राम गूंद का तीरा थर्टी ग्राम और छोटी इलायची की जड़ का पाउडर सिक्सटी ग्राम और सुरन जान सुरनजान शीरी इसे कॉलचिक कम कहते हैं ये थर्टी ग्राम सब बराबर पीस के बना लेना है आधा चम्मच सुबह लेना है आधा चम्मच शाम लेना है जो लोग घुटनों की बीमारी मुबला हैं आर्थराइटिस में मुबलाएँ हैं गाउट में मुबलाएँ हैं प्लीज़ इस तरह को इस्तेमाल करें उनको बहुत ही फायदा होगा इन बहुत उनकी मददगार जिन उसका साबित होगा उनकी ज़िंदगी जिस मुसीबत में उससे उनको निजात मिलेगी इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफ फिर एक नए टॉपिक के साथ आ, मैं आपकी खिदमत में हाज़िर होगा वीडियो अगर आपको पसंद आई इसको लाइक करें शेयर करें और दूसरे लोगों तक इसको पहुँचाएँ ये एक सद का जारी है ताकि आपके वसीले थे किसी का